हेलो फ्रेंड्स, मैं गुलशन चौधरी और आज मैं अपनी टीम की तरफ से आपके सामने एक बात कहने आया। जैसे कि हम सबको पता है कि इस टाइम पर केरला में कितना बाढ़ आ चुका है और मोर देन 350 पीपल्स हैव बीन डाइड, मर चुके हैं वो। और काफ़ी सबके घर टूट चुके हैं और काफ़ी चीज़ें हो चुकी हैं जो आप जानते ही हैं। बट आज मैं जो बताने जा रहा हूँ वो ये है कि केरला के लिए हम सोच रहे हैं काफ़ी चीज़ें हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। बट आपको पता है कि हम उसे डोनेट कर सकते हैं उनके ऊपर। हम चाहते हैं कि उनके लिए कुछ हेल्प करें। तो आपने दिल्ली में कई जगह पे देखा होगा, मेट्रो स्टेशन के बाहर कुछ लोग मतलब बॉक्स भी खड़े होंगे कि डोनेट फॉर केरला वगैरह। तो कई बार क्या होता है कि हमें उन पर ट्रस्ट होता है कि हाँ जी हमें देना चाहिए, या फिर कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग फेक भी हो सकते हैं, इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं। तो अभी बहुत अच्छी चीज़ हमारे पास एक चीज़ है कि हमारे पास सबके पास स्मार्टफोन है और मैक्सिमम लोग जो है पेटीएम यूज़ करते ही करते हैं आजकल। और पेटीएम वालों के पास एक छोटा सा, जब आप पेटीएम आइकन खोलिएगा तो उसमें एक डोनेट फॉर केरला आएगा फ्लड बन के, चेक कीजिएगा। या फिर अगर आप फ़ोन पे यूज़ करते हैं तो फ़ोन पे के अंदर भी ये फीचर दिया गया है। तो मैं आपको पेटीएम के बारे में बताता हूँ। पेटीएम में जैसे आप पेटीएम ओपन करते हैं तो आपको वहाँ पे डोनेशन का एक बॉक्स तो दिखाई देगा, आप उस पर क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद वहाँ पर ऑप्शंस आते हैं। आप अपने पैसे को डायरेक्टली केरला के सीएम फंड को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जो हमारा पैसा सीधा वहाँ पे फंड में जाएगा और वहाँ से उन रिलीफ के लिए आगे अप्लाई होगा। तो वहाँ पर आप ऑप्शन, जब आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपको 1000 का 2000 का ऑप्शन मिलता है। तो ज़रूरत नहीं है आपको उतना पे करना है, क्योंकि एज ए इंडिविजुअल 1000 रुपीज़ पे करना मुश्किल पड़ेगा आपके लिए भी, हमारे लिए भी। बट मैं सिंपली ये कहना चाहूँगा कि आप ना ज़्यादा पे ना करें। 10 रुपये, 15 रुपये, 20 रुपये, जो आपका एक ईजिली कैपेसिटी है, जिसको पे करने के बाद आपको फील ना हो कि हाँ जी मैंने कुछ डोनेशन एक्स्ट्रा दिया है, तो आप उतने रुपये ही पे करें और उसको अपना नाम दें। उसमें अमाउंट में आप 15 रुपीज़, 10 रुपीज़, जो भी आपका ईजिली बनता है आप उसे पे कर दें और प्रोसीड कर दें। पे करने के बाद आपका पैसा जो होगा वो सीधा केरला के सीएम फंड में, रिलीफ फंड में जाएगा। वहाँ से उन लोगों के लिए खाना, पानी, कपड़े और काफ़ी चीज़ों के पास अभी दवाइयों की बहुत ज़रूरत है। तो केरला के अंदर इतने लोग पहले ही मर चुके हैं और इस टाइम उन्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है सपोर्ट की। तो गाइस, इट्स टाइम टू सपोर्ट केरला। तो मैं उनके साथ हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को भले लाइक ना करें, बट मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। जिससे क्या होगा, अगर आप सिर्फ 10 रुपीज़ पे करते हैं, पर अगर आप इस वीडियो को शेयर करते हैं ना, तो जो लोग इस वीडियो को देखेंगे वो खुद भी 10 रुपीज़, 15 रुपीज़ जरूर उस फंड में डालेंगे। आपको मुझे नहीं पे करना, किसी और को पे नहीं करना। अपना पेटीएम ओपन कीजिए और वहाँ से डायरेक्टली उनको ये पैसे सेंड कीजिए। सो गुड बाय, थैंक यू गाइज, एंड आई होप यू सपोर्ट अस।